Good morning, my dear students. I am Manoj Yadav, the math teacher of a board in class 12th. Today is 3rd April 2020. I am going to start chapter number 3, exercise 3.2, part 1. Today's topic, addition of matrices, properties of addition of matrices, subtraction of matrices, and multiplication of matrices. First, addition of matrices. Addition of matrices, let A and B, two matrices each of order m into n. Then the sum of matrices A plus B is defined only if A matrix and B matrix of the same order, means A of order m into n, and second, B matrix of order m into n. Then A plus B equal to bracket me Aij plus Bij order m into n, means hum do matrix ko एड कब कर सकते हैं, जब ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स का ऑर्डर सेम हो. एग्जांपल 1 2 3 4, ऑर्डर ऑफ दिस मैट्रिक्स इज 2 × 2, एंड सेकेंड मैट्रिक्स बी ऑफ ऑर्डर्स 3 4 5 7, of order same order 2 × 2 order. If the two matrices are added, if they have the same order, means A plus B, this is equal to 3 2 3 4 plus plus 3 4 5 7. अगर हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो हमारा आंसर आएगा 3 plus 3, this is equal to 4. 3 plus 3, this is equal to 6. 2 plus 4, this is equal to 6. 3 plus 5, this is equal to 8. 4 plus 7, this is equal to 11. So this is an example of addition of two matrices. Next, properties of addition of two matrices. So if A, B and C are the three matrices of the order m into n, then commutative law of addition ke according, A plus B, this is equal to B plus. In case of associative, A plus B plus C equal to A plus B plus C. Existence of additive identity. A zero matrix of order m into n is additive identity if A plus, this is called zero matrix, this is equal to A, and this is also equal to zero matrix plus A. Fourth point, existence of additive inverse. If A is a square matrix, then A minus is called additive inverse. If A
plus bracket v minus a, this is equal to 0. So this means minus a plus a. Next topic, subtraction of matrices. Any difference? Do matrices ka kya difference hai yahan pe? So let A and B two matrix. Yahan pe same de rakha hai, two matrix of the same order m into n. Then the subtraction of A minus B is defined as. कैसे दिखाएंगे हम? A minus B equal to A I J minus B I J. This is equal to n into n. यहाँ कह सकते हैं m into n of the same order matrix. Example A equal to, अगर A equal to हमारा दे रखा है, A is equal to 3, फोर, फाइव, सेवन ऑफ ऑर्डर टू इंटू टू. एंड सेकेंड मैट्रिक्स बी ऑफ सेम ऑर्डर थ्री सिक्स नाइन फोर ऑफ ऑर्डर 2 into 2, then A minus B equal to A minus B, this is equal to 3 minus 3, this is equal to 0, 4 minus 6, this is equal to minus 2, 5 minus 9, 5 minus 9, this is equal to minus 4, minus 4, and 7 minus 4, this is equal to, this is A minus B of order, same order 2 into 2 matrix. Next, multiplication of a matrix by scalar, any एक मैट्रिक्स ए के अंदर हम किसी स्केलर नंबर से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आंसर आएगा. सो लेट ए इक्वल टू ए आई जे ऑर्डर एम एन टू एन बी ए मैट्रिक्स एंड के इज स्केलर मीन्स एनी नंबर्स, कोई नंबर हो सकता है वो 3, 4, 5, 6 एक्स्ट्रा. देन मैट्रिक्स ओब्टेन बाय मल्टीप्लाइंग ईच एलिमेंट ऑफ ए by k, this is called scalar multiply by the a by k and denoted by ka, ka. और इसको हम show कर सकते हैं ka equal to k bracket में ij of order m into n. इसको हम दिखा सकते हैं example के according. अगर suppose हमारे पास a equal to दे रखा है, a is equal to यहाँ पे है 3, 4, 4 and 5. सो अगर हम दिखाया 4a, सो 4a इज इक्वल टू हो जाएगा आपका 3 मल्टीप्लाई 4, 4 मल्टीप्लाई 4, 4 मल्टीप्लाई 4 एंड 5 मल्टीप्लाई 4. सो दिस इज इक्वल टू, ये इक्वल आ जाएगा कहने का मतलब ये है कि अगर किसी स्केलर नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो ईच एलिमेंट ऑफ मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करना होगा. सो ये आ जाएगा आपका 12, 16, 16 and 20. Properties of scalar multiplication if A and B are matrices of order m into n. Means अगर हम A plus B में K से multiply करेंगे तो equal आ जाएगा
ka plus kb, k plus k1 plus k2 into a से मल्टीप्लाई करके आएगा हमारा k1a plus k2a। अगर आपके पास k1 k2a है तो वही हो जाएगा आपका k1 k2a या k2 k1a। माइनस k से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही माइनस ईच एलिमेंट से मल्टीप्लाई होगा। मल्टीप्लीकेशन ऑफ मैट्रिसेस यानी दो मल्टीप्लीकेशन का, दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लीकेशन क्या होगा? सो लेट लेट ए इक्वल टू ए आई जे ऑफ ऑर्डर एम टू एन एंड बी मैट्रिक्स ऑफ, दिस इज बी आई जे ऑफ ऑर्डर एन इन टू पी आर टू मैट्रिसेस सच दैट द नंबर ऑफ द कॉलम्स ऑफ ए, नंबर ऑफ कॉलम ऑफ ए is equal to the number of rows of B, then the multiplication of A and B is denoted by AB, is given by, इसको शो करते हैं C से, C I J, this is the element of C and C equal to AB। यानी अगर हम इसको देखें, अगर A हमारा दे रखा है, A A आपके पास है आई और ये दूसरा पार्ट आपका है जे, ये ऑर्डर है एम इन टू एन, एंड बी मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर ये हो जाएगा आपका बी आई जे, बी बी आई जे of order n into p। तो a और b में मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल कब होगा? जब a का कॉलम और b का रो दोनों क्या होंगे? सेम ऑर्डर होंगे, तभी मल्टीप्लीकेशन पॉसिबल होगा। यानी a into b जो बनेगा हमारा a into b और यही इक्वल हो जाएगा आपका c के, और जो ऑर्डर बनेगा वो हो जाएगा आपका ऑफ सेम ऑर्डर एम इंटू पी, ऑर्डर होगा एम इंटू पी, ऑर्डर का मल्टीप्लीकेशन बनेगा। नेक्स्ट प्रॉपर्टीज ऑफ मल्टीप्लीकेशन ऑफ मैट्रिसेस, सो लॉ ऑफ कॉमुटेटिव, जनरली ए इंटू बी इज नॉट इक्वल टू बी ए, एसोसिएटिव लॉ A into B into C is equal to A into B into C. Existence of multiplication identity. So AI, this is equal to A, this is also equal to IA, where I is called multiplicative identity. Distributive law. A bracket में B plus C equal to A का multiply हम B से करेंगे तो आएगा हमारा AB, then plus ए का मल्टीप्लाई सी से करें तो आएगा ए सी। लास्ट कैंसिलेशन लॉ, ए इज अ नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स, नॉन सिंगुलर मींस डिटरमिनेंट पार्ट जीरो, नॉन सिंगुलर वो मैट्रिक्स होता है जिसके अंदर ए डिटरमिनेंट पार्ट जीरो नहीं होता, यानी नॉट इक्वल टू जीरो, कोई नंबर जरूर आएगा वो जीरो नहीं हो सकता। सो ए इंटू बी इक्वल टू ए इंटू सी, दिस इज इक्वल टू आ जाएगा आपका बी सी, क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ, ये जो ए पार्ट है इससे क्या हो गया कैंसिल, सेम एज बी ए इक्वल टू सी ए, यहाँ पे क्या होगा ए जो पार्ट है वो भी क्या हो जाएगा कैंसिल, दिस इज कॉल्ड राइट कैंसिलेशन एंड दिस इज कॉल्ड लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ। लास्ट पॉइंट, ए बी इक्वल टू जीरो डज नॉट नेसेसरली इम्प्लाइज दैट ए जीरो और बी जीरो और बोथ जीरो। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट टू बी रिमेम्बर्ड, फर्स्ट ए, इफ ए एंड बी आर द स्क्वायर मैट्रिसेस ऑफ द सेम ऑर्डर सेज एन, देन product of the
AB and BA are defined and each is a square matrix of order n. Second law, in a matrix product AB, the matrix A is called pre-multiplier, this is called prefactor, and B is called post-multiplier, this is called post-factor. Third rule, the rule of the multiplication of matrices is row column wise. First row of AB is obtained by multiplying the first row of A with second, third column of B respectively. Similarly, second row of A with the first, second, third, etc. column of B respectively, and so on. तो अब हम A और B को एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग देखेंगे कि मल्टीप्लीकेशन ऑफ A और B कैसे करते हैं. तो अगर हम लेते हैं कि A हमारा दे रखा है, सपोज A इज इक्वल टू 3, B इक्वल टू 4, दिस इज 4 एंड दिस इज 5, एंड B this is equal to 3, 6, 9 and 4. So this is 2 into 2 order square matrix, and B is also a square matrix of 2 into 2 order. So A B kya banega hamara, this is also formed 2 into 2 order matrix. So 3 का मल्टीप्लाई हम 3 से करेंगे, दिया जाएगा 3 3 जा 9, 4 का मल्टीप्लाई हम करेंगे 9 से, 4 9 जा 36 प्लस 36. नेक्स्ट सेम इज, अब 3 का मल्टीप्लाई हम करेंगे 6 से, 3 6 जा 18 प्लस, अब 4 का मल्टीप्लाई हम करेंगे 4 से, 4 4 जा 16 देन, अब हम 4 का मल्टीप्लाई करेंगे 3 से, 3 4 जा 12. अब इस 5 का मल्टीप्लाई करेंगे 9 से, तो 9 5 जा 45 प्लस 45 एंड फिर हम इस 4 का मल्टीप्लाई करेंगे 6 से, दिस इज 24 प्लस इस 5 का मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, तो 4 5 का 20 so this is equal to 36, this is 45 and this is 6 plus 8 14 and 34 and this is 7 and 5 और यहां जाएगा हमारा 4 एंड 4. सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ मल्टीप्लिकेशन ऑफ द टू मैट्रिक्सेस ऑफ द सेम ऑर्डर. एक्सरसाइज 3.2 क्वेश्चन नंबर 1, फाइंड ईच ऑफ द फॉलोइंग. फर्स्ट ए प्लस बी यानी एडिशन ऑफ टू पार्ट. ए इज ए इक्वल टू गिवन दैट है 2, 4, 3, 2 and B, value of B equal to 1, 3, minus 2, 5. So, अगर यहाँ पे देखें तो क्या हो जाएगा, 2 plus 1
4 plus 3, 3 यहाँ पे प्लस करेंगे बट यहाँ माइनस है तो ओवरऑल क्या आ जाएगा यहाँ पे माइनस आ जाएगा 2 प्लस 5 7, सो फाइनली क्या आ जाएगा 2 प्लस 1 3 एंड 4 प्लस 3 7, 3 माइनस 2 दिस इज 1 एंड 2 प्लस 5 इक्वल टू 7, दिस इज अ वैल्यू ऑफ ए प्लस बी. ए प्लस बी सेकेंड फाइंड द वैल्यू ऑफ ए माइनस बी सेम एज यहां रहेगा 2 माइनस 1 सो 2 माइनस 1 सब्सट्रैक्शन ऑफ 2 4 माइनस 3 सेम एज 3 माइनस 2 तो यहां माइनस पहले से माइनस माइनस प्लस 2 माइनस 5 सो यहां जाएगा आपका 2 माइनस 1 इक्वल टू 1 4 माइनस 3 इज ऑल्सो इक्वल टू 1 सो 3 माइनस माइनस 2 दिस इज इक्वल टू 3 प्लस 2 दिस इज इक्वल टू 5 माइनस 3 सो ए माइनस बी की वैल्यू हमारी आ गई 1 1 5 माइनस 3. क्वेश्चन नंबर 1 थर्ड पार्ट फाइंड द वैल्यू ऑफ 3a माइनस c. सो फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड वैल्यू ऑफ 3a. सो 3a मींस 3 का मल्टीप्लाई हम a से करेंगे. a क्या है, a इक्वल टू हमारा है दिस इज a इज इक्वल टू 2 3 4 एंड 2. सो 3 का मल्टीप्लाई ईच एलिमेंट ऑफ ए करेंगे तो 3 2 जा 6 3 4 जा 12 3 3 जा 9 एंड 3 2 जा 6 हेंस 3 ए को हम सी से माइनस करेंगे सो क्या हो जाएगा 6 माइनस माइनस 2 12 माइनस 5 9 माइनस 3 6 माइनस 4 यहाँ पे है 6 माइनस माइनस 2 सो दिस इज इक्वल हो जाएगा 6 प्लस 2 12 माइनस 5 7 9 माइनस 3 6 6 माइनस 4 2 सो दिस इज इक्वल टू आ जाएगा वैल्यू ऑफ 3a माइनस c इक्वल टू 8 7 6 2. फोर्थ पार्ट फाइंड द वैल्यू ऑफ a टू b. सो a टू b में क्या होगा कि फर्स्ट रो का मल्टीप्लाई हम फर्स्ट कॉलम से करेंगे सो 2 का मल्टीप्लाई हम 1 से करेंगे 1 मल्टीप्लाई 2 4 मल्टीप्लाई माइनस 2. नेक्स्ट फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम एलिमेंट 2 मल्टीप्लाई 3 प्लस 4 मल्टीप्लाई 5 सेम एज सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम एलिमेंट 3 मल्टीप्लाई 1 प्लस 2 मल्टीप्लाई माइनस 2 एंड सेकेंड कॉल रो एंड मल्टीप्लाई करेंगे हम सेकेंड कॉलम से तो 3 3 जा 9 2 5 जा 10 सी आ जाएगा हमारा 2 माइनस 8 6 प्लस 20 3 माइनस 4 9 प्लस 10 सो माइनस 6 26 माइनस 1 19 दिस इज वैल्यू ऑफ ए इंटू बी. सिमिलरली हम बी इंटू ए की भी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं. तो आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड द टॉपिक. For any additional resources, material, and to do practice work at home, so visit on www.mycbseguide.com. Homework, students, मैंने आपको दो questions homework के लिए दिया हुआ है. इसे आपको अपनी नोटबुक में करना है. नाउ वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो विद द नेक्स्ट सेट ऑफ द क्वेश्चंस.
and next topic. Till then, stay indoors, stay safe, stay healthy. Thank you.